भाई ये किस टाइप का फ्रेड है, कोई बता सकता है? आज मैं पहली बार देख रहा हूँ इस टाइप का फ्रेड। देख रहे हो कितना फ्लैट है ये, देख रहे हो सीधा है बिल्कुल। जो जानता है वो कमेंट करे भाई किस टाइप का फ्रेड वैगन सही है। इसमें भाई कोयला तो लदा हुआ नहीं है, ये पक्का है। और कोयला वाला फ्रेड वैगन भी नहीं है ये देखो। इसको तो मैंने देखा है भाई, लेकिन वो पहले वाला जो फ्रेड गया उसको मैंने पहली बार देख रहा हूँ।